क्या है? पिपली? पीपली, लॉन्ग जी। पेपर जो बोलते हैं, जी, इंडियन जी। लॉन्ग पेपर। जी, जी, जी। लॉन्ग पेपर जनरली गरम मसाले में आता है हुँ। और इसका यूज़ होता है आपका जो कॉफ होता है, हाँ, सर्दी छोटा खांसी बच्चा के का समय। जो कॉफ होता है, तो इसका जो पीपली है, पीपली के साथ थोड़ा सा हनी घिस के जी। सटाने से वो कफ निकल जाता है। अच्छा, और कितनी पत्ती यूज़ करते हैं आप पत्ता ये? नहीं, ये फ्रूट अच्छा, है, इसका भी फ्रूट ये यूज़ करते फ्रूट्स है। हैं? हाँ, ठीक, तो आप लोग इसको ताज़ा फ्रूट यूज़ करते हैं? नहीं, उसको जब सुखा लेते पकेगा, हैं? जी, पकने से वो सुखाया जाता है, जी, सूखने से ब्लैक कलर आता है। ये थोड़ा सूख गया है, ब्लैक कलर हो रहा है धीरे जी, धीरे। जी, जी। अच्छा, फिर उसके बाद उसको पीस करके हम शहद पीस, के हाँ, साथ, पीस के साथ, मतलब शहद के साथ और सताते हैं ऐसे, दिन में 1 आध 2 बार? 2-3 बार